अस्सलाम वालेकुम जी। अज तुसें रिंगनेक नी ब्रीडिंग प्रोग्रेस शेयर करसां ते रिंगनेक मादी चेक किया तो अंडा एक दिता था। तो मैं आपको बताना कि इतनी जल्दी इस मौसम ब्रीड करी सकने कि नहीं। बस ये गल अगर नहीं कुछ बस लास हो तो कुछ वेले भी ब्रीड करी सकने। रखने हो तो 3 साल हो गए मैं ब्रीड किन्ने हो ते तुस नज़र मारी सकने डब्बे ऐसा एक अंडा पिया। ते मैं आया अंदर इन्हें छलियां छलियां बाहन तो नज़र मारी तो तोती गैब सी। मैं क्या चलो चेक करा सही डब्बे मैं अंदाजे नाल ही चेक किया तो गैंडा पिया आने आने को अल्लाह देन लैर कुछ भी गई सकना। तो बाकी पहला ही तजर्बा कि अगर इस महीने साल ने ब्रीड आ गए है। पहले तो मेरे को दुए पहले दुए महीने ब्रीड करने रे दोए जोड़े थी मेरी दुआ जोड़ा जी। तो इसमें मैं कहता इसमें डब्बा चेक करी छोड़ा तो ये खाली है। तो बस आज वास्ते ही छोटी जी वीडियो सी खुशी वाली गल सी मैं क्या तुसां नाल भी शेयर करी छोड़ा। तो संगे दोस्तों वीडियो की लाइक करी छोड़ा चैनल की भी सब्सक्राइब करी छोड़ा। मिलने कुछ नवी नेक्स्ट वीडियो दुआ याद रखे अल्लाह सुन।